गाइस, कैसे आप लोग? आइए बच्चों के बैक का न्यू वीडियो। आपका भाई लेकर आया है बाइक। आज इसी के साथ एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। एक्सपेरिमेंट कुछ काफी तगड़ा रहने वाला, तो फिर शुरू करते हैं। बाइक देख लो पहले। गाइस, ये ले गया तुम्हारा भाई बाइक। बाइक काफी शानदार है, काफी अच्छी बाइक है। ये देखते हैं। इसके साथ ही हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। एक्सपेरिमेंट हम कुछ ऐसा करेंगे, इधर को जो नहीं इसका सैलेंसर है, इसके सैलेंसर पे हम छोटी वाली सुराही लगाएंगे और देखते हैं इसका आवाज का साउंड कितना चेंज होता है। और जो बाइक लग रही है, जो हमारा लोगो है, हमारे चैनल का लोगो है, ये एक्सपेरिमेंट एस टू एफ। आज इसी के साथ हम करने वाले हैं एक्सपेरिमेंट। क्योंकि सुराही, छोटी वाली सुराही हम इसके सैलेंसर में लगा के देखते हैं। तो फिर शुरू करते हैं आज की वीडियो। गाइस, जो हम बोल्ट बांध रहे हैं, ये बोल्ट इसलिए बांध रहे हैं जो कि सुराग है, हम इससे अटैच कर सकें, इसे बांध सकें, इसलिए ये हमने बोल्ट डाले इसके सैलेंसर में। तो फिर बांधते हैं। गाइस, हमारी फाइनली सुराही हमने सैलेंसर में बांध ली है। आप देख सकते हो हमने किस तरीके से ये सुराही बांध ली है। जो कि 2 बोल्ट है, हमने इसमें इस तरीके से बांध दी है सुराही, ताकि ये हिल नहीं पाए। काफी बड़े तरीके से बांध दी है हमने। आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और गाइस, आपका इस वीडियो पर रिस्पॉन्स आता है तो हम बड़ी सुराही से वीडियो लेकर आएंगे। तो फिरते हैं नेक्स्ट वीडियो में।